अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस समय मेरे पीछे ठंडा स्टॉर्म आ रहा है और ऐसे मौसम में आपको कुछ प्रिकॉशन लेनी चाहिए। उधर से बारिश आ रही है, दूर से आवाज़ आ रही है। ओ बादल, ओ शुरू हो गई। शुरू हो गई। भागो नदी की तरफ से। कहीं बहुत दूर से तूफान आ रहा है। बहुत हवाएं भी आ रही है। ओले भी गिर सकते हैं इस तूफान में। हवा का प्रेशर हाई हो गया है, आवाज़ें भी ज़्यादा हो गई हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस समय मेरे पीछे ठंडा स्टॉर्म आ रहा है और ऐसे मौसम में आपको कुछ प्रिकॉशन लेनी चाहिए। पहली प्रिकॉशन क्या है कि आप खुले आसमान के नीचे ना जाएं, ठीक है। दूसरी प्रिकॉशन, अगर आपके बाल खड़े होने लगे तो इसका मतलब है स्टैटिक चार्ज डेवलप हो रहा है, तो इसकी वजह से बिजली गिरने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो ऐसे में भी आप किसी छाँव में चले जाएं और किसी लोहे के या क्या कहते हैं पेड़ के नीचे ना खड़े हों इस वक्त जब आपके ठंडा स्टॉर्म आसपास होता है। देखिए पीछे कितने बादल हैं और बिजली चमक रही है, देख रहे हैं आप। और मोबाइल बिल्कुल यूज़ ना करें, मैं कह रहा हूँ आपको बताने के लिए। और मैं पूरा देखिए भीग गया, बारिश बहुत तेज़ हो रही है। और दूसरी बात ये है कि पेड़ों के पास ना जाएं, खंबे के पास खड़े ना हो, और अगर आपके रुए खड़े हो रहे हैं तो जब भी आप खुले में ना निकलें, ना किसी मैदान में निकलें, क्यों बिजली के झटके लगने के चांस है। जैसे ये पीछे पाइप दिख रहा है, इस पाइप के पास बिल्कुल ना जाएं, क्योंकि इसका ऊपर का चार्ज होता है, जो पोल होता है वो स्टैटिक चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन्स इसकी तरफ खींचते हैं। तूफान खतरनाक है, बारिश होने लगी है, तो मैं अब नीचे जा रहा हूँ। आप लोग अपना ध्यान रखें। एक बार और रिमाइंड करें, पेड़ के नीचे खड़े ना हो, खंबे के नीचे खड़े ना हो। अगर आपके बाल स्टैटिक चार्ज की वजह से खड़े हो रहे हैं, जब भी आप खुले में नहीं जाएं तो 90% चांस होते हैं कि बिजली गिर सकती है आपके ऊपर स्टैटिक चार्ज की वजह से। बस, और अपने घर में रहें, अल्लाह अल्लाह करें और अल्लाह को याद करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब से मोहब्बत कर, उसकी इबादत कर, उसने ही दी है हमें जिंदगी। उसके करम से, हर वचन से राहों पे तेरी गिरेगी रोशनी। सबको तू माफ कर, खुद ना इंसाफ कर, उस पे तो हक बस खुदा का ही है। तू औरों से इस कदर मिल, जैसे तू चाहे वो तुझसे मिले। कहे यीशुआ तू ईमान ला, तो पर्वत भी तेरे